ବାହାରେ ବହୁତ ଜୋରେ ବର୍ଷା ହେଉଥିଲା କିନ୍ତୁ ମନରେ ଥିଲା ଢାବାରେ ଖାଇବାକୁ। ତ ଆମେ ଆସି ପହଞ୍ଚିଗଲୁ କୁଣ୍ଟୁଣିର ଫେମସ୍ ଦୁର୍ଗା ମାଧବ ହୋଟେଲରେ। ଆସୁ ଆସୁ ଅର୍ଡ଼ର କରିଦେଲୁ ଗୋଟେ ରୋଷ୍ଟେଡ୍ ପାପଡ଼, ଅଣ୍ଡା ପୋଚ୍, ତା ସହିତ ବଟର ନାନ୍, शाही पनीर मसला, अंडा भुज करी और चिकेन मुगलाई। तो अंडा भुज करीर टेस्ट बहुत भल था। शाही पनीर मत सबुठ भल लगे, पूरा सफ्ट सफ्ट पनीर, ता देहरे पूरा ग्रेवी, पूरा थिक थिक ग्रेवी, ता सहित जो चिकेन मुगलाई टेस्ट पीस भी जबरदस्त थिला। प्राइस टोटाल प्राइस है 440 टंका। प्राइस हिसाब से क्वांटिटी मस्त। आपण मैंने आसतु विजिट करूँ।